जुमकम केवी मात को लक्षणी मूर्ख बेटा पुहड़ नारी दुखी करे, बाप के मोशी और बुरा पड़ोसी ओछे से यारी दुखी करे। के देखो जगह के माँ को लक्षणा की वे भी बेटा के उम्र भर को दुख रहे। अगर कोई के मूर्ख बेटो जन्म जाए भी बाप के उम्र भर को दुख रहे के पगा पान खड़े कुदूसी। एक तो देखो वह मूर्ख और एक वह महामूर्ख। अच्छा मूर्ख में महामूर्ख में फर्क हुए। मूर्ख तो कहीं छोटा मोटा ही ईमान टिमान या करे, बाकी महामूर्ख वे जो मोटा काम करतो चाले। एक मूर्ख एक गांव में की निकल रहे हो और प्रेमी सजनों गांव का मंदिर के मुंडा के उबारे आरती उतारे 15-20 जना हा और आरती उतारे जना देखो हाथ जोड़ेड़ा राखना पड़े, भगवान में ध्यान लगाड़ो राखना पड़े। एक ग्रह चित्त हुरिया अरे वो मूर्ख आयो, अरे वो मूर्ख मन में विचार करो रहता बेड़ा किया हुरिया कोई सांप गोयरो आए गोग बात कहीं है। बिनो घंटा के मंदिर के मुंडा का आरती उतार रहा है, मूर्ख हो। अब रे भी सजनो जाए गेला नर बोय खड़े होगो और सगला ने हाथ जोड़ेड़ा देखा जना भी के समझ में आई को नहीं। एक जना के आंगली लगा रहे पूछे बोले अरे अत्ता बेड़ा किया हो रहा हो। जना वो हाथ जोड़ेड़ो रांक्या मीचेड़ो बोलियो आरती उतारा। न वो सोचो आरती नाम की कोई छोरी है और ऊपर चढ़ रही है छत के। अरे ए गांव का के भाई नीचे आ यार बावे कोनी बिंदी की गंजना दूसरा का आंगली लगाई लगाए आंगली पूछो भाई अत्ता बेड़ा किया हो रहा हो। ना वो थोड़ो कल्डो हो स्वभाव को बोले दिखे को नहीं यार आरती उतारा। ना बोले चढ़ाई का नहीं तो मारण ने पहले ती ऊंची अब हो रही गांव बेड़ो उतार बाने। तो कहने मूर्ख के मुख बंबहेर निक्षत वेण भुजंग के मूर्ख बोले ने या भुजंग नाम श्यांप को है वो श्यांप का सा डंक लगावे। जना बिन कभी मूर्ख के वो दुखी दुखी करे। मात को लक्षणी मूर्ख बेटा पुहण नारी दुखी करे कि बाप के मोशी और बुरा पड़ोसी और ओछे से यारी दुखी करे। बाप के मोशी कहे जगह के माई माँ जाए बात तो लाड प्यार कोंदरा के बाबी दुखी करे। अरे एक बुरो पड़ोसी अगर कोई के बने वो भी बेजा दुखी करे। क्यों कभी ने सारला पड़ोसी के वेड़ो को नहीं सुआवे। सारला पड़ोसी के डंका मकान बना ले तो भी का अड्डा उबा को नहीं मावे। अरे जे मैं मकाना के गेला ने भी को प्लाट वे या बाड़ो वे खेत वे तो 10 दिन तणी बियाला जंगला के तले भैंसियां बांधे 10 दिन तणी पोटा को नहीं उठा बिंटा बांसी वाला घर जासी माछरी वाला घर जासी एण का भी का संस्कार हुए। पड़ोसा का देख ढाट बाट मन में विचार करो रे सांवरा आका 3-3 4-4 बेटा दुबई कमा रहा है लाख लाख रुपया की गड्डियां बेड़ी की बेड़ी भेज रहा है। अरे मैं 300 रुपया रोजीना का कमा वालो बाप जी 9,000 रुपया मना का हुए ए पड़ोसी मारू को नहीं नमड़ावे। अब तो एक काम करा के खट्टे गड्डेड़ो धन ला जाए कोई देवता की कृपा हो जाए या कोई संता का वरदान लाग जाए तो ए पड़ोसिया नमड़ सका। तो गांव का पूछबो चालू करो बोलो इण को कोई देवता बता दो कि थोड़ी सी भक्ति में राजी हो जाए। जना सगड़ा एक ही नाम लियो बोलो भगवान भोलेनाथ। भस्मासुर ने भस्मी कड़ो दे दियो रावण जी का 10 माता दे दिया यूं ठाडो भोलो कौन सी। तो प्रेमी सजनों पग में जूती को निकाली अरे चलोगे वो शंकर भगवान की भक्ति करवा वास्ते कि जल्दी जल्दी जास्या अरे खाता खाता भक्ति कर श्यार शंकर भगवान को नो वरदान ले रहा श्यार पड़ोसिया ने सगड़ा ने पिसड़ा बनर दिखा श्या। अब शंकर भगवान काहे करो कि जक्के दिन वो बुरो पड़ोसी भक्ति करवाना आयो ने जक्के दिन सुबह ही भांग को प्यालो पी अरे पलक लगा र बैठ गा। अब भगवान लगाता 12 वर्ष की पलक कम सु कम 12 वर्ष की पलक लगाता एक बार में और बोगियो 2-4 दिन में राजी करबा। बाप जी बिक के 12 साल वाली घटा जच्चे वो तो 2-4 दिन के खातर गियो अरे भगवान 12 वर्ष की पलक लगा लिया। अब तुक पीगी तुक को ठाकर नहीं पड़ा दकना पीवा ये 2 दिन पहले आ जाए तो भगवान जाग तो ला जाए आज पलक लगा ली तुक पीगी तुक को ठाकर नहीं पड़े। एक जाट का खेत में दूसरा जाट की सौंड बढ़ गई 3 बार वे रहे हो कोनी मानी
चौधरी मन में विचार करो रे लेड़ो डांडो फोड़ा बहुत गल है गेल बागर लकड़ी बगाई कहीं थोड़ी डंगू घेर दिया जो और को नहीं आवे पण प्रेमी सजनो तुगियान की पी कभी सांड के फिरता जी ऊपर लागी भी लकड़ी की अरबा सांड एक मई मरगी बा ऊँटनी सांड आला धड़ीन झाड़ आई बोले मेरी ऊँटनी मार गेरी केस करशूं जार कोर्ट में केस कर दियो वारंट आयो जज कन पेश हुआ वो सांडालो धनी और वो मारी जखो जज जाता ही बोले तू की सांड क्यों मारी वो हाथ जोड़ बोलो साहब तुक पिगी हाँ इतना कैमरा की तुक पिगी आई लिखना मैं पहले बता दूं अब गला फटकारा में ता वो मारी जगह मन में विचार करे भाई मार बो तो चाहो को नहीं हो तुक पिगी घेरो पर वो ज्यादा क्यों को नहीं बोले जज ने बोले हो तुक पिगी देखो आप पिगी एक तो भले साहब तुक पिगी जना वो जज सोचो खेली पानी हुए या कोई तुकनाव की चीज हुए खेत में ये सांड पिगिर पिबाऊ मरगी जना वो जज भी सांड वाला धनी ने कहे तू कि तुक क्यों पाई रहे दबो करियो ऊपर हाथ बोले होगो फैसलो थाली कोई तुक की पियड़ी है तू पड्डर को लगेड़ो है नहीं तुक्को ठाकर नहीं पटकना पी जाए अब वो बुरो पड़ोसी शंकर भगवान की भक्ति करवा वास्ते गयो अरे भगवान पलक लगा बैठ गा पर प्रेमी सजनो 12 वर्ष तनी भगवान की भक्ति कर लीजिए 12 वर्ष बाद में कहे भगवान शंकर पलक उगाड़ी सामने भी पूरा पड़ोसी ने भी कपटी आदमी ने बैठे हो देखे हो तो शंकर भगवान प्रसन्न हो गया और कहवा लग्या मांग भगत काई मांगे तेरी भक्ति सु गाडू राजी हूं जना वो कहवा लाग्यो कि भगवान 12 वर्ष उगाए तेरी भक्ति करता भूखा तिसाया ने माड़ा पड़ोसी 3 मुसाफरी दुबई की कराया है कांटा कता कमा लिया देख ले तारा हिसाब हूं भगवान मन में विचार करो रे देख ले तारा हिसाब हूं या क्या किया भाई 300 नहीं दे तो 250 दे दो जोड़ मैं तो तन बुला ले को नहीं खैर कोई बात को नहीं भगत तू 12 साल भक्ति करी है जाओ शंख ले जा इस शंख ने बाजार जखी चीज मांग लो बातन मिल जाएगी शंकर भगवान एक शंख दे दियो शंख दियो और नाचवा लाग्यो हे सावरा 12 बरस लाग्या पण चीज भरी सांतरी हाथ आई है अब जचा देंगा काम पड़ोसिया को अब प्रेमी सजनो नाचा लागो कुद लागो ना शंकर भगवान मन में विचार करो रे ओ पड़ोसिया ने फोड़ा गालसी कपटी आदमी है माड़ो है आदमी तो शंकर भगवान कहवा लाग्या बोलो भक्त ही शंख को एक नेम है कि तू इन बाजार एक चीज मांगे लोग जना तेरा पड़ोसन दो ही मिलेली इम डबल को वरदान है बोलो भगवान गोडा शाही तोड़ दिया अब के तो ए पड़ोसिया को गिराइडो तो थारी भक्ति करवायो नहीं तो शान गुण न हो निराशुर घर आएगो अरे आपके घराने ने कहबा लागे और शंख ने गुदना में घोर मेल दे भूल में छोराई फूंक देर कह दियो पी पी फूंक देर कह दियो पी पी तो पड़ोसिया के दो हवेली पीपिया हाँ अब के रेस पकड़ी है तो प्रेमी सजना गुदना के माए लखोर मिला दिया और प्रेमी सजनों खुद चले गयो बारे कमाबा ने एक दिन घरा नाच निमड़ गो घराली बड़ी समझदार औरत थी मन में विचार करो कि मांगन से मरना भला दूसरा के घर मांग ले वो मरवा समान हुए है तो अपना घर संग बड़े कद काम आसी पड़ोसिया के दोनों बाप रहे तो बापर बदे अपना छोरा तो दापर काशी शंख ने बजायो बिन गोंडा का डबल को वरदान है शंख ने बजायो हे शंकर भगवान है गवा की बोरी आजो पड़ोसिया के दो मिल गई ठा पड़ोसिया नहीं को नहीं लुगाई की जात है सोना का भाव दे गया 75,000 का एडी लेर चोटी तानी को गेणु मांग लियो पड़ोसने के भी लांग दलचट को मावे तो खड़े डबल को वरदान हो महल मा लिया सो क्यों बनवा लिया 15 दिन को देटो और वो कपटी आदमी अखड़ तो पछो घर आई गो क्योंकि यहाँ का ज्यादा दिन बारे को नहीं कटाया करे तन गट्टा प्रताश खेलता लाज जाई अरे गांव का पूछे वह कद आयो भाई जी आया तो 4 दिन होगा तो बाहर तो गयो मैं नाक पहली जिन्हें ने एक ही भानु है जगह की कमार खाबा की नीत नहीं हुए पानी शेट को नहीं हो
अब गांव का चाहे के पानी चेक करवाने भाई शेट हुए कोई थोड़ो बेसी मिला लेता पानी जना तो लिया कलडा कलडा लीवर में सूजन करा रहा है को घरा आयो तो आपड़े कॉलोनी की तो रौनक जाने के बदल रही मन में विचार करे और आपड़े घराली तो जरूर संग बजा दियो में दोहराई नहीं है खैर बजा दियो तो बजा दियो पर आपड़ो बजाबो अब बाकी है देखो देखो वो कपटी आदमी वो भूरो पड़ोसी शंकर भगवान को किरण का वरदान मांगया शंकर ने बजायो और कहवा लागो हे शंकर भगवान तेरो वरदान मन डबल को दियोड़ो के दे भूल मत जा अब तू सिंगल में काम काट ले अब मैं एक चीज मांगूंगा ना हमारा पड़ोसिया ने दो दो ही मिलनी चाहिए मेरे को बढ़न बढ़न राजी है शंकर ने बजायो और कहवा लागो हे शंकर भगवान मेरी एक आंख फूट जो पड़ोसिया की दोनों फूट गई बोले मैं एक महीना को काट दू मैं कहीं कहीं काटे है पर पड़ोसिया ने अंधा कर दिया जी और उस संग ने बजाया और कहवा लागो हे शंकर भगवान मेरा घर के मुंडा के चार चार कुआ खुद जो पड़ोसिया के आठ आठ खुद गा भीतिया पकड़ता पकड़ता पेशाब करवाने बारे निकला हर फिंदा मायने पेशाब करवाने बारे निकला हर फिंदा मायने छह पड़ोसी कुआं में फिट फिर मन में विचार करे रे रात ने कोई पेशाब करवाने बारे नहीं निकले हुए कुआं में नहीं पड़े हुए एक ही पड़ोसी सुबह जीव तो नहीं ला देना चाहिए और उस शंकर ने बजाया और कहवा लागो हे शंकर भगवान मन अद मरियो कर दियो पड़ोसी पूरा मरगा अद मरिया को डबल हुए पूरा मरबो तो यहाँ अगला पड़ोसी दुखी दुखी करे तो तीसरा चरण में शंकर भगवान कहवा लागया बरसन लागी सावन बुंदिया राजा तेरे बिन लागे न मेरा जिया बरसन लागी सावन बुंदिया राजा तेरे बिन लागे न मेरा सावन की बातें भीनी भीनी प्रेम की बत्तियां भीनी भीनी राजी हुआ इंद राजा भारी तेरे बिन लागे न मेरा जिया बरसन लागी सावन बुंदिया राजा तेरे बिन लागे न मेरा जिया। अब बात कौन कहे कि जद बादला मंड मंडर चलिया जाए बरसात नहीं आवे ना एक किसान के दिल की बात है कि बरसन लागी है सावन बुंदिया
तेरे बिन लागे ना मेरा जिया के मारो मन सोरो को नहीं मायनो तू बरस जू बरसे लोग जो टाबरंग को गेलो वेलो ने ए तो भूखा मरसी। तो तीसरा चरण में शंकर भगवान कह रहे खेत यू काला मामे पाला खुंडा फाड़ा दुखी करे खेत यू काला मामे पाला खुंडा फाड़ा दुखी करे भीत में आला फजीत में काला घर में साड़ा दुखी करे भीत में आला फजीत में काला घर में साड़ा दुखी करे होता सनल दे कांड दिवाला सनल दे कांड दिवाला बिगड़िया ताड़ा दुखी करे किस किस का दुख दूर करूं ये दुनिया दुखी फिरे। कभी खेत उगाड़ा मामे पाड़ा खुंडा पाड़ा दुखी करे झुमझुम भीत में आला फचित में खाड़ा घर में साड़ा दुखी करे कि थोता सा नाला दे काट दिवाड़ा बिगड़िया ताड़ा दुखी करे आंख में जाला पाँव में झाला दाल में काला दुखी करे कि खर्च कुडाला दुखी करे यो कर्जो दुखी करे रानी किस किस का दुख दूर करूं आ दुनिया दुखी फिरे रानी। तो अंत में शंकर भगवान कहे के कड़वी भैंस बोलेड़ी रे ऊटड़ी बैल लताड़ा दुखी करे होरी झोटा सांड मारना अड़ियल घोड़ा दुखी करे होरी झोटा सांडी मारना अड़ियल घोड़ा दुखी करे मंजिल दूर की बोझगना हो लेकर जाना रे दुखी करे ज्यादा खाना पैदल जाना जागरणा में मैं आना भी दुखी करे ज्यादा खाना पैदल